बार फिर चैनल लेकिन भारत पर बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम सभी को मालूम है कि आज विश्व धरोहर दिवस है। धरोहर हमारी विरासत है। इसमें कुछ ऐसे धरोहर भी हैं जिसे यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर में शामिल किया गया है। इसी सूची में हरियाणा के पंचकुला जिला के अंतर्गत स्थित कुछ विश्व धरोहर के नाम शुमार है। पंचकुला शहर से 15 किलोमीटर के करीब शिमला रोड पर इंडोर गार्डन, इसका नाम जागुंडा गार्डन कर दिया गया है। इसी गार्डन के साथ महाभारत कालीन एक भीमा देवी का टेम्पल है जिसे विश्व धरोहर में शामिल किया गया है। इसके अलावा इंदौर से थोड़ी ही दूरी पर कालका रेलवे स्टेशन, जहां से शिमला के बीच आज भी दौड़ती टॉय ट्रेन, जिसे यूनेस्को ने विश्व धरोहर में शामिल किया हुआ है, जो पर्यटकों के लिए बड़ा ही आकर्षक का केंद्र बना हुआ है। इसके अलावा भी पंचकुला जिले के पहाड़ी वन्य क्षेत्र मोरनी हिल्स एरिया में पुरातात्विक महत्व वाले खंडहर अवस्थित हैं, जहां लोगों को कौतूहल से भरा एक अद्भुत नजारा आज भी मिलता है। चैनल 18 भारत के लिए पंचकुला से रूपेश त्रिवेदी की यह खास रिपोर्ट।